गंगा में मृत पशुओं को बहाने पर रोक लगाने की मांग को लेकर नमामि गंगे के बिहार प्रदेश के संयोजक प्रभाकर कुमार ने बिहार सरकार के मंत्री नीरज बबलू से मुलाकात की और इस मामले को लेकर ज्ञापन भी दिया। वन एवं पर्यावरण मंत्री नीरज बबलू ने इस पूरे मामले पर बताया कि यह बड़ा ही संजीदा मामला है और गंगा को स्वच्छ रखने के लिए केंद्र और राज्य सरकार बराबर काम कर रही है और विभागीय निश्चित करेगा कि गंगा में लोग मृत पशु को नहीं बहाएं और गंगा को स्वच्छ रखने में लोग सहभागी बने। मंत्री ने नमामि गंगे के प्रदेश के कोऑर्डिनेटर को यह आश्वासन दिलाया कि जल्द ही विभाग इस पर संज्ञान लेगा और इस तरह की कार्यवाही को रोकने के लिए पूरा प्रयास करेगा। पटना बिहार प्रदेश की ओर से आज वन एवं पर्यावरण मंत्री माननीय नीरज बबलू जी से हम लोग मिले और हम लोगों का आग्रह है कि भारत सरकार भी गंगा की अविरलता और शुद्धता पर फोकस कर रही है, इसके लिए नमामि गंगे के कई प्रोजेक्ट जो हैं वो यशस्वी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में चल रहा है और मूर्त रूप ले रहा है, लेकिन कभी कभी टीस सा महसूस होता है कि इसके बावजूद बिहार सरकार भी मैंने गंगा की अविरलता और शुद्धता पर फोकस की है, लेकिन इसके बावजूद कभी कभी टीस महसूस होता है कि मरे हुए पशुओं को लोग गंगा में प्रवाहित करके उसको अशुद्ध करते हैं, आस्था पर चोट पहुंचाते हैं और जो हम लोगों का मिशन है बिहार सरकार का और भारत सरकार का उस पर भी चोट पहुंचता है। तो हम लोग आग्रह करने आए हैं कि एक सख्त कानून का पालन निर्माण करके इस पर रोक लगाए और करने वाली बात देखिए, प्रभाकर जी जो अभी दिए हैं एप्लीकेशन ये बिल्कुल सही है और ऐसा हो रहा है जिसके वजह से प्रदूषण बढ़ रहा है गंगा नदी में। एकदम निश्चित रूप से ये बात सही है कि अभी मवेशियों को बहाया जाता है, बाकी कचरे भी जाते हैं, तो हम लोग इसको पूरी तरह से शुद्ध रखने के लिए एकदम प्रयासरत हैं। हम आज ही इस लेटर को पॉल्यूशन डिपार्टमेंट को भेज देते हैं, पॉल्यूशन वाले जो हमारे अधिकारी हैं उनको भेज देते हैं और निश्चित रूप से हमारा प्रयास रहेगा कि गंगा को प्रदूषित होने से बचाया जाए। जो माननीय प्रधानमंत्री जी का सोच है, माननीय मुख्यमंत्री जी का सोच है कि गंगा अविरल रहे, शुद्ध रहे, तो उस पर निश्चित रूप से ये काम हम लोग करेंगे और पशुओं को बहाने से रोकने का प्रयास जरूर करेंगे कि पशु ना बहाया जाए और गंगा सुरक्षित रहे, अविरल।